हाय गाइस, आज मैं आप लोग के लिए ये गन बॉल्स लाया हूँ और एक गन है। अब इसका पार्ट जोड़ते हैं। ये पार्ट हमने यहाँ लगा दिया और ये पार्ट यहाँ लगेगा। अब गोली कहाँ से ढालनी है? हमारी गन बॉल्स की गोलियां, ये ब्लू कलर इससे लोड करके और वो पौधा में करूँगा। देखिए गाइस, पौधा में गया और आ गया। अब ये पीछे करूँगा। एक और गया, एक और। देखिए गाइस, ऐसे नहीं होता। देखिए गाइस, ये माय न्यू चैनल।